महाभारत में द्रौपदी को पांचों पांडवों की पत्नी के रूप में प्रमुखता से जाना जाता है, लेकिन इसके अलावा भी प्रत्येक पांडव की अन्य पत्नियां थीं। यह कथाएं महाभारत, हरिवंश पुराण और अन्य पुराणों में मिलती हैं। युधिष्ठिर की दूसरी पत्नी का नाम देविका था, जो शिबी देश के राजा गोवासन की पुत्री थीं। देविका और युधिष्ठिर का एक पुत्र हुआ, जिसका नाम यौधेय था। हालांकि महाभारत में देविका का विशेष उल्लेख नहीं मिलता, लेकिन पुराणों में यह वर्णन है कि यौधेय आगे चलकर एक महान योद्धा बने। भीम की सबसे प्रसिद्ध दूसरी पत्नी हिडिंबा थी, जो एक राक्षसी थी। जब पांडव अपने वनवास के दौरान एक जंगल में ठहरे, तब वहां हिडिंब नामक राक्षस अपने बहन हिडिंबा के साथ रहता था। हिडिंबा ने भीम को देखा और उस पर मोहित हो गई। उसने भीम से विवाह की इच्छा प्रकट की, लेकिन भीम ने पहले हिडिंब राक्षस को मार डाला। इसके बाद कुंती और युधिष्ठिर की अनुमति से भीम ने हिडिंबा से विवाह किया। दोनों का एक पुत्र हुआ, जिसका नाम घटोत्कच था। वह एक महान योद्धा बना और महाभारत युद्ध में कर्ण के हाथों वीरगति को प्राप्त हुआ। भीम की दूसरी पत्नी बलंधरा काशी नरेश की पुत्री थीं। भीम और बलंधरा का एक पुत्र हुआ, जिसका नाम सर्वक था। बलंधरा का वर्णन महाभारत में बहुत कम किया गया है, लेकिन कुछ पुराणों में उनका उल्लेख मिलता है। अर्जुन की सबसे प्रसिद्ध दूसरी पत्नी सुभद्रा थीं, जो भगवान श्री कृष्ण और बलराम की बहन थीं। अर्जुन ने द्वारका जाकर सुभद्रा का हरण किया और उनसे विवाह किया। सुभद्रा और अर्जुन के पुत्र का नाम अभिमन्यु था, जो महाभारत युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए। अर्जुन ने अपने तीर्थयात्रा के दौरान मणिपुर के राजा चित्रवाहन की पुत्री चित्रांगदा से विवाह किया। उनका एक पुत्र हुआ, जिसका नाम बभ्रुवाहन था। बभ्रुवाहन आगे चलकर मणिपुर का राजा बना और महाभारत युद्ध के बाद अर्जुन को पराजित भी किया था। उलूपी नागवंश की राजकुमारी थीं। अर्जुन अपने वनवास के दौरान गंगा तट पर गए, जहां उलूपी ने उनसे विवाह की इच्छा व्यक्त की। दोनों का एक पुत्र हुआ, जिसका नाम इरणवान था। इरणवान भी महाभारत युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुआ। नकुल की पत्नी का नाम करुणावती था, जो चेदी राज्य के राजा शिशुपाल की पुत्री थीं। नकुल और करुणावती का एक पुत्र हुआ, जिसका नाम निर्मित्र था। सहदेव की पत्नी का नाम विजया था, जो मगध के राजा जरासंध की पुत्री थीं। सहदेव और विजया के पुत्र का नाम सुहोत्र था।